क्या वेंटिलेटर सच में मरीज को जिंदा रखता है या फिर वेंटिलेटर में जाने के बाद मरीज के बचने की उम्मीद ना के बराबर हो जाती है। सो हेलो एवरीवन, वेलकम टू भूषण साइंस। और आज हम समझेंगे कि आखिर वेंटिलेटर करता क्या है। तो जैसे ही हॉस्पिटल में रिलेटिव्स को डॉक्टर आकर बताते हैं कि अब पेशेंट को वेंटिलेटर पर रखना पड़ेगा, वैसे ही रिलेटिव्स के चेहरे की रंग उड़ जाती है। ठीक है, उनको ये लगता है कि वेंटिलेटर मतलब कि अब बचने की उम्मीद ना के बराबर है, वेंटिलेटर के सहारे ये कितने ही दिन जिंदा रहेगा। ठीक है, ये सारी चीजें, ये सारी बातें वो आपस में करने लगते हैं। लेकिन सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है कि आखिर हम जिंदा कैसे रहते हैं। ठीक है, या फिर हम जिंदा कैसे हैं। तो हम जिंदा हैं जब हम सांस ले रहे हैं। जब हम सांस लेते हैं तो ऑक्सीजन जो है ये हमारे लंग्स में जाता है, और यही ऑक्सीजन जो जब लंग्स में जाता है तो लंग्स के थ्रू लंग्स जो है इस ऑक्सीजन को ब्लड के थ्रू बॉडी के बाकी ऑर्गन्स तक पहुंचाता है, और ऐसे हम जिंदा रखते हैं। लेकिन वेंटिलेटर क्या का काम क्या होता है। तो अगर हम बात करते हैं वेंटिलेटर की, तो वेंटिलेटर बॉडी में क्या करता है। तो वेंटिलेटर जो है, जब लंग्स किसी कारण से लंग्स में अगर कोई एबनॉर्मलिटी हो जाती है और लंग्स प्रॉपर काम नहीं कर पाता, तो वेंटिलेटर हमारे लंग्स को सपोर्ट देने का काम करता है। ठीक है, क्या करता है वेंटिलेटर, ऑक्सीजन प्रोवाइड करेगा, एयर लंग के अंदर भेजेगा, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालता है और ब्रीथिंग मसल्स को रेस्ट देता है। क्या वेंटिलेटर डिजीज को ट्रीटमेंट करता है? तो नहीं, डिजीज का ट्रीटमेंट वेंटिलेटर नहीं करता, डिजीज का ट्रीटमेंट करती है दवाइयां। और जैसे ही लंग्स अपने नॉर्मल फंक्शन में आ जाता है, वैसे ही वेंटिलेटर का सपोर्ट हटा दिया जाता है। तो ये बेसिकली काम है वेंटिलेटर का। अब सबसे बड़ा मिथ जो हमको जनरली सुनने में मिलता है कि क्या वेंटिलेटर पेशेंट को जिंदा रखता है। ये आपके मन में भी क्वेश्चन होगा, या आपने भी कहीं सुना होगा कि वेंटिलेटर जो है ये मरीज को जिंदा रखता है। तो क्या ये सही है? तो इसके उत्तर की अगर मैं बात करूं तो नहीं, वेंटिलेटर मरीज को जिंदा रखने का काम नहीं करता। वेंटिलेटर मरीज को के लंग्स को सिर्फ सपोर्ट देने का काम करता है, बाकी जो अदर ऑर्गन्स है वो अपना काम करती है। ठीक है, तो यहाँ पे वेंटिलेटर बेसिकली क्या करता है, सिर्फ सपोर्ट करने का काम करता है जब तक पेशेंट की लंग्स जो है वो प्रॉपर वर्किंग नहीं रहती। वहीं आगे हम बात करेंगे वेंटिलेटर कब लगाया जाता है। तो वेंटिलेटर लगाने की अगर मैं बात करूं तो जब डायरेक्टली या इनडायरेक्टली लंग्स जो है वो काम करना बंद कर देता है या फिर प्रॉपर काम नहीं कर पाता, जैसे कि सीवियर निमोनिया की केस हो गई, ARDS की केस हो गई, कोविड सीवियर केसेस हो गए, हेड इंजरी के केसेस हो गए, स्ट्रोक के केसेस हो गए, पॉइजनिंग हो गया, मेजर सर्जरी, रेस्पिरेटरी फेलियर, ये सारे कंडीशन जिसमें कहीं ना कहीं डायरेक्टली इनडायरेक्टली लंग्स जो है उसका फंक्शन जो है वो प्रॉपरली नहीं हो पाता, तो इस कंडीशन में हम पेशेंट को क्या करते हैं, वेंटिलेटर सपोर्ट देते हैं। क्या वेंटिलेटर पर जाने वाला हर पेशेंट मर जाता है? तो इस क्वेश्चन का आंसर है बिल्कुल नहीं। वेंटिलेटर पर जाने वाला इंसान मरता नहीं है, मतलब कि वेंटिलेटर पे जाने के बाद इंसान की कंडीशन क्रिटिकल नहीं होती, बल्कि क्रिटिकल इंसान को हम वेंटिलेटर पे रखते हैं, मतलब कि जिसकी कंडीशन बहुत सीवियर होती है, जिसके लंग्स प्रॉपर काम नहीं कर पाते और उनको सपोर्ट की नीड होती है। मतलब जो वेंटिलेटर है वो कोई मारने वाला मशीन नहीं है, ये नॉर्मल मशीन है, इसलिए इसको लाइफ सपोर्ट सिस्टम भी बोला जाता है। ओके, वहीं आगे हम बात करें कि वेंटिलेटर को हटाया कैसे जाता है। अब जब वेंटिलेटर को हटाने की बात आती है तो वेंटिलेटर डायरेक्ट नहीं हटाया जाता। वेंटिलेटर जब भी डॉक्टर्स को रिमूव करना होता है, मतलब ये समझ आ जाता है कि लंग्स अब नॉर्मल है, पेशेंट नॉर्मल सांस ले सकता है, सारी चीज़ें नॉर्मल है, तो जो डॉक्टर्स है वो वीनिंग स्टार्ट करते हैं, मतलब धीरे धीरे लंग से सपोर्ट जो है वो कम करते हैं वेंटिलेटर का। जैसे हम किसी को साइकिल सिखाते हैं तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, पूरा सपोर्ट देते हैं और धीरे धीरे सपोर्ट को क्या करते जाते हैं, कम करते जाते हैं। वैसे ही धीरे धीरे वेंटिलेटर का सपोर्ट भी धीरे धीरे क्या किया जाता है, कम किया जाता है, और ऐसे वेंटिलेटर रिमूव किया जाता है। तो अगर किसी भी फैमिली को आप
वेंटिलेटर के रिगार्डिंग बता रहे हैं या फिर वेंटिलेटर लगाने के रिगार्डिंग बता रहे हैं, तो आपको फैमिली को समझाना है कि आपको घबराना बिल्कुल नहीं है। वेंटिलेटर कोई जान लेने वाली मशीन नहीं है। वहीं वेंटिलेटर ऐसा नहीं है कि इंसान को जिंदा कर देती है ना। वेंटिलेटर एक सपोर्ट प्रोवाइड करती है। वेंटिलेटर जो है वो सपोर्ट देती है पेशेंट को, ताकि उसका लंग्स जो है वो प्रॉपर काम कर सके। तो ऐसे ही और इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए और ऐसे ही मिथ्स को क्लियर करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।